देखो मुझे कुछ मिला है, मुझे कुछ मिला है, देखो। आह! तो ये मुझे मिला है मेरी छत पे से। इसकी मम्मी इसे छोड़ के चली गई थी, पता नहीं कहाँ चली गई थी, मुझे लगा ये अकेला है तो हम इसे उठा के नीचे ले आए। नीचे ले आके इसे कंबल में रखा, इसे थोड़ा दूध वूध पिलाया। क्यूट है ना। निप्पल से ये बहुत मुश्किल से पी रहा है। निप्पल से पीने में अपने ही नाक पे ये मार ले रहा है, आपको दिख रहा होगा इसकी नाक पे चोट वोट भी लगी है। इसने खुद ही मारी है, मैंने नहीं मारी है। कोई ये नहीं कहेगा कि हमने बच्चे को लेके मारा है। ये निप्पल से मतलब, तो मैंने सोचा इसे चम्मच से पिला के देखती हूँ। चम्मच से थोड़ा आराम से भी पी रहा है। अभी तक मैंने इसका नाम नहीं सोचा, आप बताओ।